लेते हैं ना। रेडियो दरिया रेडियो हाँ भाई क्या हुआ? हाँ भाई ओके हुई नहीं क्या हुआ आवाज तो नहीं है जब आवाज तो नहीं कर सकती यार मेरे जो आवाज देगी मैंने थोड़ा ना सीआईएल में पढ़ा है एक घंटा आपको पढ़ा उधर बैठो मैंगो बाहर जो आते हैं वैसे लगाते हैं आ जाओ ये गिलास बड़ी मुश्किल से हाँ यार ठीक है मस्त है ये मैंने हमारी अभी तो लिए ये वाली जंपे नहीं कितनी की पड़ेगी नहीं जब तक इतना क्या जंपे बताने जा रहे हैं मेरा इसे जंपे बताने में चला के चेक कर लेगा और इंटरव्यू जंपे बताने और वहां से बचे भाई अभी आइए तू मैं एक वाला पेश कर दूंगा
तल्ली की मूवी बननी है। आवाज देके बुलाया था ना, अब सब लोग देख रहे हैं तेरे को, जा रहा है अभी खा के आएगा देख। दुकान नहीं खोली तूने? उठा हुआ है क्या? बोल उठा हुआ है, टीम का काम चलाने का। कल्लू गया नेट पे, देखिए कल्लू का राज बनवाना है। वहाँ चले गया भाई, भिजवा दूंगा तेरे पास बच्चे, तेरी मैडम के भिजवा रहा हूँ बच्चे का। हाँ वही भिजवा रहा हूँ। गाड़ी